नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको सर्दी और जुकाम के 5 आसान और असरदार घरेलू उपाय बताने वाला हूँ। नंबर 1, अदरक और शहद मिलाकर खाने से गला साफ होता है और सर्दी जल्दी ठीक होती है। नंबर 2, गर्म पानी की भाप लेने से नाक बंद खुलती है और सर्दी में बहुत आराम मिलता है। नंबर 3, हल्दी वाला दूध इम्यूनिटी बढ़ाता है और शरीर को जल्दी ठीक करता है। नंबर 4, गर्म पानी और नमक से गरारे करने से गले की खराश और दर्द ठीक होता है। नंबर 5, तुलसी और काली मिर्च का काढ़ा पीने से सर्दी जुकाम जल्दी खत्म होता है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे ही हेल्थ टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना।